बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद अरशद और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल IR कैटल फार्म। तो दोस्तों, हाजी साहब और गफ़्फ़ार भाई आप लोगों की खिदमत में दो बछड़ों की लाट लेकर आए हैं, जिसमें से एक ये ब्राउन वाला बड़ा बछड़ा है और ब्लैक वाला थोड़ा छोटा है। ब्राउन वाला है 4 दांत में, कुर्बानी के लिए रेडी है और तकरीबन 4.5 पौने 5 मन का है। 4.5 पौने 5 मन बोटियों का वज़न बताया गया है और 4 दांत में है ये। लोकेशन इसकी ज़िला भावलनगर शहर हारूनाबाद है। इन दिए गए हुए नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज और कॉल भी कर सकते हैं। कार्गो ऑल पाकिस्तान में अवेलेबल है। कार्गो जिस जगह आप पूरे पाकिस्तान में मंगवाना चाहें, आपके दरवाज़े तक पहुंचाने की ज़िम्मेदारी हाजी साहब और गफ़्फ़ार भाई की है। आप डील करें और माल अपने दरवाज़े पर मंगवाएं। कार्गो ऑल पाकिस्तान में अवेलेबल है। इन नंबरों पे आप रब्ता करें, व्हाट्सएप मैसेज और कॉल भी कर सकते हैं। ये ब्राउन बछड़ा जो है, इसका उन्होंने 4 दांत और 4.5 पौने 5 मन मीट वेट बताया है। और ये ब्लैक वाला जो है, ये 2 दांत में है बछड़ा और तकरीबन 3.5 मन इन्होंने वज़न बताया है बोटियों का। ब्लैक वाला जो है 2 दांत में है, 3.5 मन बोटियों का गोश्त का वज़न बताया है। ये भी कुर्बानी के लिए रेडी है। तो हाजी साहब से आप रब्ता करें। बछड़े माशाल्लाह से नाप झालर वाले हैं, भरे हुए हैं, खूबसूरती में भी हैं, कलरफुल हैं। इसके अलावा इनके पास हर किस्म का माल होता है। जिस किस्म का आपको माल चाहिए, चोलिस्तानी, साहिवाल, पटेला, नुकरा, जिस किस्म का माल चाहिए आपको मिलेगा। चाहे वो कुर्बानी का हो, चाहे वो दूध वाला हो। दूध वाले जानवर भी इनके पास होते हैं। 24 आवर्स की इनकी सर्विस है। किसी भी वक्त आप किसी भी किस्म का माल उठा सकते हैं इनसे। कार्गो ऑल पाकिस्तान में अवेलेबल है। जिस जगह आप मंगवाना चाहें वो आपको पहुंचा कर देंगे माल। और ये 2 बछड़ों की लाट उन्होंने दिखाई है। एक ब्लैक में है कलरफुल और एक ब्राउन में है। दोनों नाप झालर वाले बच्चे हैं। 4.5 पौने 5 मन का और 3.5 मन का मीट वेट बताया है इनका। ब्राउन वाला 4 दांत में है, ब्लैक वाला 2 दांत में बछड़ा है कुर्बानी के लिए।